हम। हाँ स्टार्ट कर। शुरू करूँ? वो पता नहीं कितने 18,000 का पता नहीं कितना कार्ड दे रहा है वो। किसका? मतलब जस्ट। वो पता नहीं स्टेटस लगा हुआ था उसने 18,000 का वो कार्ड दे रहा है एक्सपी। यानी आप कार्ड दे देगा आपको 18,000 उसको भेजने पड़ेंगे। 18,000 यूसी, 18,000 रुपये। नहीं नहीं 18,000 रुपये कैश। छोड़ अठारह उसको, हजार रुपये चल मैं कैश। स्टार्ट कर रहा हूँ, सही है। आहिस्ता आहिस्ता करूँ ना, स्लो स्लो करूँ? हाँ स्टार्ट कर स्टार्ट। स्लो हाँ स्लो स्लो। करूँ। चल सही है। पहले सिल्वर मारी तूने सिल्वर। सिल्वर अबे मार पहले। हाँ सिल्वर मार दिए वो। था एक चब्बल मेरे साथ। सब। करूँ शुरू? पहला हाँ मारूँ? हाँ शुरू। चल पहला मार रहा हूँ। ला करे। पहला 10। ओ भाई। अबे ये तो बहुत टाइम लगा रहे हैं। हाँ सजा। हाँ आजादी टाइम लगा था। स्किप स्किप होता है पता नहीं स्किप नहीं करना भाई डर लगता है। हाँ ये भी है। और ये साउंड भी कैसा अजीब सा दिया हुआ है यार। अबे मेरे को तो डरावनी साउंड लगता है अबे डर के। मेरा वैसे ही बहुत गंदा लगा है साउंड। अजीब साउंड है भाई। हाँ ऐसे ही पता नहीं। वो स्टोन मिला, एक स्टोन मिला। एक स्टोन मिला। अच्छा। वो निकला है ना एक सूट। हाँ वो निकला है ना, मज़ा आ गया। जैसे वो पहले वाला एक सूट निकला था। ना करे निकला। स्टोन तो टेंशन नहीं ले, स्टोन तो वैसे ही पड़ा हुआ है साथ। लेवल 2 बस एक बार निकल के लेवल 2 आराम से हो जाएगा। हम्म, अगले स्किप करूँगा यार, क्या बोलता है? हाँ स्किप ये इसके भी स्किप करके निकले थे। हम्म, नौवीं को। अगले स्किप करते हैं सब। तलवार निकल गई। वो एक सूट निकल गया। वो सजाद निकल गया। निकल गया। कसम से कसम निकल खा। गया, और पहन अल्लाह की पहन। कसम। पहन ओ। ओ भाई भाई। हाँ, हाँ। ओ भाई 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 भाई। वो स्क्रीनशॉट कैसे लग